हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ऐसे चाय की रेसिपी बताने वाली हूँ जिसे बनाने से सर्दी खांसी हमें सर्दियों में राहत मिलेगा। जिसके लिए हमने लिया है कच्ची हल्दी और अदरक, दोनों को ग्रेट कर लेंगे फाइनली पानी में। उसके बाद इसे बॉईल होने के बाद हम उसमें डालेंगे चाय और इन सभी को अच्छे से उबाल आने के बाद हम इसमें डाल देंगे दूध को भी अच्छे से बॉईल होने के बाद हम इसमें डाल सकते हैं चीनी या गुड़, आपको जो पसंद है वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद हम अच्छे से इसको बॉईल होने देंगे। बॉईल होने के बाद हमारा ये चाय रेडी हो गया है। इसे एंजॉय कीजिए, ये सर्दियों में काफ़ी आराम देता है। आज के लिए इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब